अच्छा जी, सफी जो है वो खाने लगा है चिकन जो पीस है स्टीम। हाँ जी सफी साहब। बाबा जी करन लगे चेक, क्या है देखो जरा, चेक करो। ओए होए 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 होए। मजेदार मजेदार है। और बाबा ये बताइएगा टिक्की की प्राइस क्या है? टिकट 50 60 रुपए की एक है। 60 रुपए की एक है, पहले 50 की थी। पहले 50 की। अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो तो चलिए शुरू करते हैं। आज का व्लॉग जो है वो अंदरून गुजरांवाला के अंदर आपको एक ऐसा हिडन फूड पॉइंट जो है वो हम दिखाने के लिए जा रहे हैं, जिसका नाम है हाफिज टिक्की शॉप। और आइए आपको ये फूड जो है वो रिव्यू इसका देते हैं और आपको खा के बताते हैं कि ये इनके पास कितनी नंबर ऑफ आइटम्स हैं और दूसरी चीज इनका टेस्ट कैसा है। सो लेट्स वॉच द वीडियो, आपको मजा आ जाएगा। अच्छा जी, सबसे पहले इनके पास जो है ये बीफ और चिकन के अंदर जो है वो स्टीम है। ये देखें जरा। अच्छा यार, ये और क्या क्या है इसके अलावा? ऊंट के कीमे की टिक्कियां आ गई और चिकन लेग पीस है स्टीम रोस्ट में। सिर्फ चिकन लेग पीस है कि वो चेस्ट भी है? सिर्फ चिकन लेग पीस है स्टीम रोस्ट में। A few moments later. चलिए, हमारे साथ जो है वो इस टाइम अरबाब भाई मौजूद है। अरबाब भाई कैसे हैं आप? पक्की बात है। चलो अल्लाह थोड़ा ब्याह कराए। मुझे ये बताएं, दिलों निकली आप ये चीज की। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? अच्छा, कितनी देर हो गया ये टिक्कियां लगाते हुए? ये तकरीबन 15 साल हो गए। 15 साल हो गए टिक्कियां लगाते हुए। ठीक है। अच्छा, एक ऊंट की कीमे की टिक्कियां, दूसरी क्या चीज थी वो? इसके स्टीम है। अलावा स्टीम होता है बड़े गोश्त का हमारे पास। अच्छा, और चिकन के लेग पीस होते हैं स्टीम हुए। चिकन के लेग पीस होते हैं। अच्छा, ये मैं आपको दिखाऊंगा जरा राइट है कि आप कितना चेक करें। मैं कहना पूरा वीआईपी जड़ा ना यस कमांडो माहौल जड़ा ना बने हुए राइट है लोग। और दूसरी साथ में आपको जो है वो यहाँ पे फ्रेश रोटी जो है वो मिलेगी। ठीक बिल भी है। हो गया। और ये जो है, अच्छा इसका कीमत भी कोई है वो हाँ जी, अवेलेबल होता कीमा है? होता है मसाला मिक्स। वो ठीक है। 1300 रुपए पर केजी है। 1300 रुपए पर केजी है कि आपने सिर्फ घर जाके उसको फ्राई करके फ्राई खाना खाना। है? ठीक हो गया। अच्छा, और ये शॉप की टाइमिंग क्या है आपकी? रमजान में तो है 4 बजे से लेकर रात 2 बजे तक। आम रूटीन में है 11 बजे से रात 11 बजे तक। ठीक हो गया। अब बाबा ये बताइएगा टिक्की की प्राइस क्या है? टिकट 50 60 रुपए की एक है। 60 रुपए की एक है, पहले 50 की थी। पहले 50 की थी। आज अच्छा। से 3 4 माह पहले 50 की थी। ठीक है। तो वो रेट बढ़ा है तो जरा कुछ तो इसलिए 60 रुपए की है। अच्छा जी, हम जो है इनकी टिक्की और सारी चीजें जो है वो टेस्ट भी करेंगे और आपको उसका जो फूड रिव्यू है वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो अरबाब भाई आप ऐसा करें, हमारे लिए पहले टिक्कियां लगवाएं। ठीक है। और साथ में जो है वो बीफ का जी। ठीक है मैंने यार जो। स्टीम रोल। एहे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं नहीं। हाँ, और साथ में चिकन का। जी लिखवाते हैं आप बैठे। अच्छा जी, हम जो है वो खाते हैं और खा के आपके साथ उसका रिव्यू जो है वो शेयर करते हैं। अच्छा जी, टिक्कियाँ, चिकन जो लेग पीस है वो, और दूसरी चीज तीसरी बन गया यार मनु इतना रोजा बुता लग रहा है। मैं सिर्फ खजूर खाती। ये बीफ का पीस है, ये आ चुका है। तो अभी हम खाते हैं, टेस्ट करते हैं कि कैसा है। मेरे साथ आज फिर से वही इंसान मौजूद है जो हमेशा होता है, सफीउल्लाह हानी, लेकिन कैमरा उसने पकड़ा हुआ है, आपको भी दिखा नहीं रहा। लेकिन अभी मैं कैमरा जब पकड़ूंगा तो आपको उससे मुलाकात भी आपकी करवाऊंगा सफी से। ओके ओके अबे साले तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल ओके जाता ओके। वाह, सफी अल्लाह का ब्याह कराए। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। यस कमांडो भाई। हम्म। अच्छा, ये टिक्की हमने टेस्ट कर ली। अब हम आते हैं बीफ के पीस की तरफ। तो देखने में लुक्सा लाइक जबरदस्त है, टेस्ट का भी पता नहीं है, खावांगे तो पता लगेगा। शाबाश बेटा। इधर अभी आपके साथ जो है वो जो लोग यहाँ पे खाने के लिए आए हैं उनके रिव्यूज भी शेयर करेंगे। और इसके बाद अभी हम जो है वो चिकन लेग पीस से भी जो है वो टेस्ट करेंगे। सफी अल्लाह तेरा ब्याह कराए, बाकी तुम समझदार हो। अरे कहना क्या चाहते हो? शशके शशके नहीं है, चस्के नहीं है फिलहाल, शशके भी नहीं।
अच्छा जी, सफी जो है वो खाने लगा है चिकन जो पीस है स्टीम। हाँ जी सफी साहब। बाबा जी करन लगे चेक क्या है, देखो जरा चेक करो। ओए होए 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 होए। मजेदार मजेदार है। सफी अच्छा अल्लाह दे रब याद रख। मेरी बाइट पे नहीं जाना है, ठीक है ना, वो मजा नहीं आता वैसे। लीमू तो लाया ही नहीं मजा आया। यार, तुम ऊपर में छोड़ा है। ओए यस कमांडर बाबा जी। ओके हो गया। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं? स्पाइसी अरोमा। अरोमा। चलो अच्छा जी, इधर हमारे एक भाई बैठे हुए हैं, उनसे पूछते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं? खैरियत है, ठीक है, खैरियत है। अच्छा ये बताइएगा भाई, कितने देर हो गया आप सबके पास आते हुए आपको? हम तो माशाल्लाह हमारा तो रोज का काम है, रूटीन बन गई। इधर हम अफ्तारी इधर ही करते हैं, मजा आता है इधर अफ्तारी करने का। इनके पास वैरायटी बहुत ज्यादा होती है। हाँ। अच्छा मुझे ये बताइएगा कौन सी ऐसी चीज है इनकी जो आपको बहुत ज्यादा पसंद है? इनकी 3 ऐड में एक लेग पीस भी है, एक बीफ है। हाँ जी, एक बीफ भी है और कीमे वाली टिक्की है। बहुत मजा आता है खाने का। ठीक है। हाँ जी, तो नहीं, इनमें से कौन सी ऐसी चीज है जो आपको बहुत ज्यादा पसंद है? कीमे वाली टिक्की ज्यादा पसंद ऊँट के है। गोश्त। हाँ, मस्त जोक मारा रे। ये हंस रहे हलकट हंस। ठीक है, कीमे वाली। हाँ जी, ऊँट के गोश्त की कीमे वाली टिक्की बहुत ज्यादा पसंद है। हमारी सामने शॉप भी है शाह स्पोर्ट्स। अच्छा। हमारी अपनी अच्छा, शॉप ये- है शाह स्पोर्ट्स। ठीक हो गया। अच्छा एड्रेस का जो है ना वो आपको बड़ा इजी हो जाएगा कि बिल्कुल सामने जो है वो इरशाद स्पोर्ट्स की शॉप है, ठीक है, और उनके सामने जो है वो ये हाफिज की टिक्की शॉप जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। जी, जी। और दूसरी चीज अगर मैं आपको बताता जाऊँ कि ये जो शॉप है, ये जो जगह है, ये अंदरून गुजरांवाला में उर्दू बाजार के अंदर आपको मिलेगी, ठीक है। एड्रेस वो अरबाब भाई ने भी आपको बता दिया है, और ये भाई की बिल्कुल सामने शॉप है जी। इरशाद भाई की। हाँ जी। नेक्स्ट इंटरव्यू इंशाल्लाह इनकी शॉप का भी आ जाएगा, ठीक है? इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ठीक है। और अच्छा जी, खा हमने लिया तो मैं कहना वा के चिली हैडियां मुफ्ता ना पा। रुको जरा, सबर करो, बोला। अरबाब भाई जी भैया। भाईजान मजा आ गया, अल्लाह थोड़ा कराए भैया। भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है। एक और 4 पूरे होने ने ना मेरे भरा। वीडियो मेरी देखने देख ली तो बताइए। तो कोई गल नहीं यार, वो भी साड़ी भरजाई है। वेखो उन्होंने कहा जे एक दिन नसीब देना मिल लिया, 4 आने वे कितना नसीब बात है। वाह क्या सीन है। और अरबाब भाई एड्रेस एक दफा आप फिर जरा थोड़ा सा। ये आप गोलना वाले रोड से सीधा अंदर आएंगे ना, निक्का चौक आएगा। निक्के चौक का ऑर्नर उर्दू बाजार है। बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल 4 दुकानें आगे आगे होटल है, लोकेशन होटल। ठीक हो गया। हाँ गूगल मैप पे भी आपको मिल जाएगी। अच्छा गूगल मैप पे भी है। अच्छा जी, मैं एक और चीज आपको बताता चलूं कि ये जिस जगह पे हम बैठे हुए हैं ना, अगर आप थोड़ा सा जरा इंफ्रास्ट्रक्चर देखें ना तो इट्स लुक लाइक अ ओल्ड, लेकिन जो टेस्ट है वो पुराना गुजरांवाला वाला है। कि वो जिवें कहंदे ने ना, मैं यार हली रोटी खाधी है, मैं हुण फिर रोटी खा लवां। तो ਉਹ ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਰੋਟੀ ਵਾਲਾ ਹਿਸਾਬ ਉਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਹੁਣ ਫੇਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਯਾਰ ਪਹਿਲੇ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀ ਹੁਣ ਫਿਰ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲਈਏ। ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ? नहीं ਅਸੀਂ तो खावांगे 10 बजे के बाद। ਅਸੀਂ खा लेंगे। बहुत मजा आया यार, बहुत शुक्रिया। एड्रेस आपको पता चल गया, और फोन करके अगर कोई ऑर्डर वगैरह भी लगवाना चाहे तो वो नंबर गूगल मैप पे नंबर है, वहाँ से आपको नंबर आप एक दफा नंबर भी बता दें। 0312 028 2640। ठीक हो गया, तो नंबर भी आपको मिल गया, लोकेशन हमने आपको बता दी है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एक बार फिर से कह रहा हूँ, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को करना लाइक, चैनल को करना सब्सक्राइब, और आप साहब के लिए दुआ करनी है अल्लाह इन्हां दा विआह कराए। समझ रहे हो, समझ रहे हो आप, समझ रहे हो ना?